ये देखो कहाँ तक मतलब भाई साहब बीच में ही ना फंसा लिया है। आई डोंट नो आगे क्यों गए, पीछे करना चाहिए ज़्यादा पहले अब निकल जाएगी। हाँ जी, तो आज का कुछ ऐसा सीन है कि सामने से क्या दिख रहा है कुछ भी नहीं दिख रहा, कौन सी गाड़ी आई है कौन सी नहीं। तो स्पीड देखो आप कितना 20 19 20 19 इतने पे चला आया गाड़ी। आज बहुत ज़्यादा स्नो पड़ा है, मैं मतलब नीज तक स्नो था जब मैं घर से निकला। भाई साहब कुछ नहीं दिखाया इस टाइम और मैं लेट हो गया हूँ। तो मुझे पता है इस स्नो में मैं गाड़ी चला के कैसे आया। काफ़ी लोगों का गाड़ी यहाँ पे स्टक हुआ था स्नो में और बहुत ज़्यादा स्नो पड़ा है। मुझे आइडिया नहीं था, मैंने वेदर नहीं चेक किया। तो अभी ये हाल है, मैं शूज़ देखो एकदम पैंट भी गीला हो गया है। अब मैं ऐसे ही जाऊँगा, सामने कंपनी है यार, तो बहुत ज़्यादा स्नो पड़ा है। ये देखो भाई साहब हाँ जी तो ये हाल है आज बहुत ज़्यादा। हे डेविड सो मच मैन। तो अभी 2 बज गए हैं, आज जल्दी छुट्टी कर दिया, ऑफ कर दिया। कई लोग नहीं आए थे, उन लोगों ने पीटीओ ले लिया था, ये सिक ले लिया था क्योंकि उनकी गाड़ी ड्राइवर से निकली नहीं। और अभी मैं भी बहुत मुश्किल से आया हूँ, बाकी आपको बाद में बताता हूँ। अभी काफ़ी ज़्यादा स्नो है यार। कंपनी के आगे गाड़ी यहाँ पे मैंने यहाँ पे रुका, ये देखो फंसा हुआ था यहाँ पे, निकल नहीं रहा था, पीछे नहीं हो रहा था क्योंकि अंदर बैठे सामने पता नहीं लगा है क्या नहीं। बहुत ज़्यादा ठंड है। अभी ये सामने एक कोई गाड़ी फंसा हुआ है क्योंकि सामने एकदम स्नो जमा है, वो सड़क उस साइड है थोड़ा सा, लेकिन पता नहीं चला है सड़क कहाँ पे और स्नो कहाँ पे वो देखो वैसे वो मतलब जहाँ स्नो ज़्यादा इकट्ठा हुआ है वहाँ पे जाकर उन्होंने फंसा लिया। मैं आपको बाहर उतर के दिखाता हूँ क्या सीन है, क्योंकि हवा भी तेज है। अब ये देखो जैसे ये है, अंदर बैठे कुछ समझ नहीं आया स्नो कहाँ पे कहाँ पे नहीं। यहाँ पे जैसे इकट्ठा हुआ है ना, इन्होंने ऐसे गाड़ी भी इन्होंने ज़्यादा स्नो में इधर कर लिया हुआ है। Yeah, I know that. The thing is, when we sit inside, we cannot see anything. मैंने यहाँ पे गाड़ी ले जाकर रोक लिया था जहाँ जहाँ ज़्यादा स्नो इकट्ठा हुआ है। अभी ये डिस्प्ले देखो, बैक कैमरा का है लेकिन कुछ भी नहीं दिखाई दे गया क्योंकि स्नो से वो अभी ढक चुका है। मैंने अभी साफ किया, एटलीस्ट ये विजिबल हो गया, नहीं तो सामने दिख नहीं आता क्या सड़क है या स्नो है। स्नो और सड़क दोनों है लेकिन फिर भी पता नहीं चल रहा था। और यहाँ पे मैं कैसे आया जो कि मुझे ही पता है। जहाँ 10 किलोमीटर में 15 मिनट में आ जाता था, आज पौने एक घंटा लगा। और ऐसा हुआ कि मतलब बीच सड़क में पता नहीं लगा था मैं कहाँ पे हूँ, किस साइड हूँ, कैसे। एक बार तो गाड़ी बिल्कुल सामने आ गई थी, तो सड़क में मुझे 5-6 बार उतरना पड़ा, देखना पड़ा कि मैं सड़क किस साइड हूँ, क्योंकि ना इस साइड विजिबल था और ना लेफ्ट साइड, दोनों साइड कुछ भी विजिबल नहीं था। सामने का कुछ दिख नहीं आता क्योंकि सामने कोई गाड़ी भी नहीं चल रही थी। अगर कोई गाड़ी चलती है थोड़ा वो हो जाता है कि हम उसको फॉलो कर लेते हैं, लेकिन कोई गाड़ी भी नहीं चलता। एक सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाला बात यह है कि यहाँ सेडान बिल्कुल फेल है। जितनी सेडान गाड़ियाँ हैं ना, वो इस स्नो के लिए नहीं बनी है। आज पता लगा है ऐसे यहाँ पे लोग क्यों लेते हैं। तो अभी भाई साहब वहाँ पे फंसे हुए हैं, वो निकलते हैं तो मैं थोड़ा निकलता हूँ।
होप सो कि रोड जो मेन रोड है वो इन लोगों ने साफ कर दिया हो, क्योंकि सुबह में निकला था 7 बजे, कुछ भी मतलब कि 1-2 फुट तक मतलब स्नो ऐसे सड़क पे था। पता नहीं क्या हाल होगा आज। वैसे तो फिर जल्दी छुट्टी कर दिया। बाकी क्यूए वालों की स्टार्ट होती है 1:30 बजे, वो तो मजे में आए ही नहीं, हमें आना पड़ा। अभी कल का क्या सीन है देखते हैं। अभी भी इनकी गाड़ी नहीं निकल रही, बीच में ही फंसा लिया है। आई डोंट नो आगे क्यों कहे है, पीछे करना चाहिए ज़्यादा पहले अब निकल जाएगी। फ्रंट टायर के बीच में तो अभी उनकी हेल्प ज़्यादा करना पड़ा, तभी जाके गाड़ी निकली। तो मैं भी चलता हूँ। मेरे हाथ भी एकदम लाल हो गए, एकदम ठिठुर से गए हैं। बहुत मुश्किल से गाड़ी निकाला। एक्चुअली उनके टायर के नीचे एकदम गाड़ी के नीचे पूरा स्नो था, इसलिए मूव नहीं हो रहा था। सामने देखो, पेडेस्ट्रियन पे इसे चलना चाहिए था, लेकिन ये सड़क पे चला है, क्योंकि पेडेस्ट्रियन पे एकदम कमर तक स्नो है वहाँ पे। मतलब बंदा जो चलने वाला है, वो करने वाला है, वो चल नहीं सकता। तो ये स्नो मूव करने वाली मशीन गाड़ी है। इन लोगों को भी समझ नहीं आया होगा कहाँ कहाँ जाए, बहुत ज़्यादा स्नो है। और वो देखो, अब वो वहाँ पे किसी की गाड़ी फंसेगी। मुझे यहाँ से टर्न लेना है, लेकिन यहाँ पे एकदम स्नो होगा। अभी इस साइड तो है, लेकिन जहाँ से गली स्ट्रीट स्टार्ट होता है, अगर ज़्यादा होगा तो मैं नहीं लूँगा, क्योंकि गाड़ी फंस जाएगी। आगे से देखता हूँ। अभी देखो ये एकदम स्नो है, लेकिन एटलीस्ट इसके बीच में से रास्ता है जाने के लिए। अदरवाइज अगर गाड़ी फंस गई, फंस जाएगी। देखता हूँ। गाड़ी फंस गई फिर निकालना मुश्किल है। अगर यहाँ फंस जाए कोई बात नहीं है। वो देखो घर के सामने का हाल है, ये है तो ऐसा हाल है। गाड़ियाँ जो है यहाँ पे वो एकदम कवर हो चुकी हैं स्नो से। अभी देख लो, ये सड़क है, लग नहीं रहा होगा सड़क है ये। भाई साहब, हमने यहाँ पे पार्क करना है, लेकिन यहाँ पे स्नो से एकदम ढक चुका है। मुझे ये क्लियर करना पड़ेगा, तभी अंदर जा सकता हूँ। अब यहाँ पे गाड़ी में खड़ी हुई हूँ, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आया। हाँ जी, तो ये हाल है। ये देखो, अभी मैंने गाड़ी ऑन रखा हुआ है, क्योंकि बंद हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। बंद तो नहीं होगा, लेकिन स्टिल मैंने तो गाड़ी को वहाँ पर लगाया हुआ है। पुलिस का साइन है, और मुझे ये क्लियर करना पड़ेगा तब जाके होगा। बहुत ज़्यादा, तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। अभी मैं ये फावड़ा होता है, ये लेके जाऊंगा, आगे का क्लियर करूंगा, आपको दिखाता हूँ मैं क्या सीन है। ये देखो गाड़ी है, लेकिन लग नहीं आ गाड़ी है यहाँ पे। ये देख लो, अब मुझे वहाँ का पूरा स्नो हटाना पड़ेगा। तो कुछ ऐसा सीन है। अभी मैं इधर से आया था, ये देखो, ये देखो कहाँ तक, मतलब भाई साहब। फाइनली मैं स्नो शूज़ पहन के आया और ग्लव्स पहन के आया। बहुत ज़्यादा, मैं पैर तो एकदम गीले हो चुके हैं।
जी अगर इतने में गाड़ी चल जाती है, निकाल लेता हूँ, तो समझ जाऊँगा मैं पक्का ड्राइवर बन गया हूँ। देखता हूँ ट्राई करके। मुझे लगता है इस साइड से थोड़ा और क्लीन करना पड़ेगा, ये वाला स्ट्रक हो जाएगा यहाँ पे। फिर भी ट्राई करके देखता हूँ। हाँ जी, फाइनली फर्स्ट टाइम नहीं गाड़ी लग गई है अपनी, चाहे जैसे भी हो। ये देखो यार, बहुत मुश्किल से, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मैंने किया है। बहुत ज़्यादा ठंड है, हवा चल रही है। ठंड इतना कुछ नहीं होता, लेकिन हवा ज़्यादा होता है तो इसलिए ठंड लगता है। तो अभी मैं दिखाता हूँ, ये पूरा क्लियर किया है ये इतना क्या सच में, मतलब 2 साल में इतना स्नो मैंने पहले कभी नहीं देखा, इतना कभी पड़ा नहीं। अदरवाइज़ मतलब पहले इतना तो बिल्कुल भी नहीं था। लास्ट ईयर तो कुछ भी नहीं स्नो पड़ा, और उसके बाद फिर उससे पहले वाले साल में उतना भी नहीं पड़ा था। लेकिन ये तो आज बहुत ही ज़्यादा हो गया। समहाउ मैंने मेंटेन कर लिया। सामने गाड़ी खड़ी है, वो वाला देखो। मैं सुबह कैसे गया मुझे ही पता है। 20 के ऊपर गाड़ी चलनी आई थी, ऊपर से चली थी तो ये ऐसे जा रही थी। और अगर रास्ते में कहीं पे स्ट्रक हो जाता फिर तो वहीं पर हो जाता, फिर निकालना मुश्किल हो जाता है इतना स्नो में। और मेरे ख्याल ये तो काफ़ी साल बाद इतना पड़ा होगा, अदरवाइज़ पहले मैंने इतना नहीं देखा। तो अभी सीन ये है कि कल का शायद ऑफ हो जाए तो बढ़िया है, अदरवाइज़ स्नो पड़ता है तो यहाँ से गाड़ी फिर से निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो मैं अभी थोड़ा गर्म पानी लेके आता हूँ। ये क्लोज करके देखना है, ये ओपन है गया था तो सुबह का टाइम नीचे नहीं हुआ था, तब पता नहीं कैसे हुआ। उसके बाद मैंने ध्यान नहीं दिया, ओपन है गया तो फ्रीज हो गया है। देखता हूँ। हाँ जी, तो कुछ ऐसा सीन है अभी। तो 2 सालों में मैंने इतना ज़्यादा स्नो कभी नहीं देखा। स्नो पहले इतना पड़ता नहीं था, लेकिन ये इन 2 आज तो बहुत ज़्यादा बस करवा दिया। ये देखो, तो ये सड़क है, तो ये सड़क है, सड़क उस साइड देखो, ये साइड वॉक है। यहाँ पे मतलब कि कमर तक एकदम स्नो पड़ा हुआ है। आज बस हो गई एकदम। अभी थोड़ा सा शाम हो गया है, तो वही तो थोड़ा सा दिन होता तो मैं आपको दिखाता कितना स्नो पड़ा है। एक्चुअली में आपको पता लगता। ये वैसे पिघलने वाला नहीं है, तो हफ्ते तक नहीं पिघलने वाला, क्योंकि यहाँ धूप होता है, लेकिन उसका धूप से ये कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये देखो, लोगों ने अपने ड्राइवे से जो स्नो हटाया है ये ऐसे जमा किया हुआ है। ये 15 दिन से 20 दिन तक ऐसे ही आएगा, ये हटने वाला नहीं है। तो जब मैंने अपना ड्राइवर साफ किया, उसके आधे घंटे बाद ये लैंडलॉर्ड आ गया। उसके पास मशीन था, स्नो रिमूवल मशीन, तब पूरा ये क्लियर किया। तो यहाँ पे इकट्ठा किया हुआ है, यहाँ पे इकट्ठा किया हुआ है। और